हजारों फीट ऊपर आसमान में शुरू हो चुका है एक डेडली एरियल चेस। सामने दुश्मन एयरक्राफ्ट दिखते ही पीछा और भी तेज हो जाता है। एक खतरनाक टर्न और हंटर जेट परफेक्ट अटैक पोजीशन में आ जाता है और फिर आसमान चीरते हुए लॉन्च होती है एक टेरिफाइंग मिसाइल। कुछ ही सेकंड में पूरा स्काई एक मैसिव ब्लास्ट से गूंज उठता है।